नमस्ते दोस्तों, मैं हूं अमोल राउत और आज हम देखने वाले हैं कूलपैड नोट 3 लाइट की अनबॉक्सिंग। तो चलिए शुरू करते हैं। ये पैकेजिंग मिला हमको अमेज़न की तरफ से, तो काफ़ी अच्छी पैकेजिंग है। और जैसे कि आप जानते हैं कूलपैड नोट 3 लाइट बहुत ही सस्ता फ़ोन है, जो कि फिंगरप्रिंट स्कैनर और 3 GB रैम के साथ आता है। तो ये है पैकेजिंग, तो अच्छी पैकेजिंग है। आप बॉक्स पे देख सकते हैं कूलपैड नोट 3 लाइट सिल्वर कलर में है और नीचे की तरफ है 4G LTE। और जैसे कि आप नीचे देखते हैं 4G LTE ऐसा दिया हुआ है। और पीछे की तरफ से हमें फ़ोन की कुछ भी स्पेसिफिकेशंस नहीं दिखती है। यहाँ पे सिर्फ हमें दिखता है कि ये कैंपेन वाइट कलर में मिलता है कूलपैड नोट 3 और MRP दी गई है 7000। और बॉक्स कंटेंट्स है 1 सेट ऑफ हैंडसेट, 1 सेट ऑफ हेडसेट, चार्जर, USB केबल, बैटरी बिल्ट इन और प्रोटेक्शन फिल्म, जो कि जिसको हम स्क्रीन गार्ड भी कह सकते हैं, स्टार्ट गाइड, वारंटी कार्ड। तो ये सब दिया हुआ है। इसकी सार वैल्यू है 0.249 हेड के लिए और 0.425 बॉडी के लिए। तो बाकी कुछ ऐसा स्पेशल बॉक्स पे नहीं दिया हुआ है। ऊपर सिर्फ कूलपैड इंडिया की वेबसाइट है, साइड से भी कुछ नहीं दिया हुआ है। तो चलिए, तो ये बॉक्स हम खोल लेते हैं। ढन। तो ये है हमारा कूलपैड नोट 3 लाइट। तो इसको फिलहाल रख देते हैं साइड में, देखते हैं बॉक्स में क्या क्या मिलता है हमको। ये कुछ IMEI नंबर्स वगैरह है। तो ये कंपनी की तरफ से एक स्क्रीन गार्ड दिया हुआ है। स्क्रीन गार्ड आजकल फैशन हो गया है, सब कंपनीज अपने फ़ोन के साथ दे रही है स्क्रीन गार्ड। तो ये है, कुछ ये है वारंटी कार्ड। ये क्विक स्टार्ट गाइड है। तो ये USB 3.5 mm जैक है, तो इसको भी साइड में रख देते हैं। ये हेडफोन है, बेसिक टाइप के हेडफोन है और एक कॉल रिसीवर भी इसको दिया हुआ है। ये कूलपैड का चार्जर है। तो अगर देखें कि इस आउटपुट है 5 वोल्ट 1000 मिली एम्पर, मतलब ये फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट नहीं करता है। और कंपनी की तरफ से 1.5 एम्प का देना चाहिए कंपनी ने, और नथिंग एल्स कुछ भी नहीं है। तो चलिए हम शुरू कर लेते हैं। तो कंपनी की तरफ से दिया हुआ है, जो कि फिंगरप्रिंट आइडेंटिफिकेशन, 13 मेगापिक्सल का ऑटो फोकस कैमरा है, 5 मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा है, 3 GB की रैम है, 16 GB की इंटरनल मेमोरी है, ट्रू क्वाड कोर 64 बिट प्रोसेसर है, 5 इंच की HD स्क्रीन दी हुई है। और
पीछे की तरफ से बहुत ही अच्छी मैट फिनिश और बहुत ही अच्छी रबरिश ऐसी जो फील हम बोल सकते हैं इसको। अगर आप देख सकते हो तो इस तरह से हमें हैंडसेट मिलता है। चलिए इसका ऊपर का कवर हटा लेते हैं। सक्सेस। तो इस तरह से हमें हैंडसेट दिया गया है। तो राइट की तरफ से एक लॉक स्क्रीन है। सामने की तरफ से नीचे हमें 3 कैपेसिटिव बटन्स मिलते हैं। नीचे की तरफ से 3.5 mm जैक और नॉइस कैंसिलेशन। लेफ़्ट की तरफ से वॉल्यूम कम ज़्यादा करने के लिए अप एंड डाउन कीज़ है। ऊपर की तरफ से है 3.5 mm जैक हेडसेट के लिए। पीछे से 30 मेगापिक्सल ऑटो फोकस कैमरा विद सिंगल एलईडी फ्लैश और नॉइस कैंसिलेशन बटन, और ये फिंगरप्रिंट स्कैनर भी कंपनी की तरफ से दिया गया है। तो इसको अगर आप देखेंगे गोल्ड ऐसी फिनिश इसको दी गई है जो कि बहुत ही प्रीमियम फील ऐसा देती है। ये देखिए बहुत ही मतलब प्रीमियम ऐसा फ़ोन मेरे हाथ में ऐसा लग रहा है। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। तो हैप्टिक फीडबैक मिल गया है और एंड्रॉयड पावर्ड बाय एंड्रॉयड कूलपैड लोगो। सो या एंड्रॉयड स्टार्टिंग एंड वेलकम टू, तो इंग्लिश सेट कर लेते हैं। नॉट श्योर हाउ टू दें। तो ये वाईफाई है, तो इसको सेटअप करते अभी आते हैं हम। मेरे वाईफाई से कनेक्ट हो रहा है। लाइट चालू हो गया है। सो ऑलरेडी हमें एक नोटिफिकेशन आई है अपडेट एचडी आइकॉन्स, मतलब ये आइकॉन्स हमें अगर आप देख सकेंगे एचडी आइकॉन्स डिटेक्टेड फॉर एप्स लाइक फेसबुक, मतलब जो भी आइकॉन्स है जो है वो एचडी में आपको मिल जाएंगे। सो चलिए सेटिंग में जाके देखते हैं। काफ़ी रिस्पॉन्सिव स्क्रीन ऐसी मुझे लग रही है। अबाउट फोन में फ़ोन कॉन्फ़िगरेशन इन्फो, जैसे कि आप देख सकते हैं डिवाइस नेम है कूलपैड 829800 और मॉडल नंबर है ये। सीपीयू मीडियाटेक के क्वाड कोर प्रोसेसर से लेस है। रैम 3 GB की दी है। इंटरनल मेमोरी है 16 GB की, जिसमें से हम 10 लगभग 10.5 GB तक की हम यूज़ कर सकते हैं। रिजोल्यूशन है HD। एंड्रॉयड वर्जन है लॉलीपॉप 5.1। जैसे कि हम देख सकते हैं वेकअप गेस्चर भी है। स्क्रीन ऑन करने के बाद जैसे हम कुछ एक वेकअप होते हैं कि जैसे डबल टैप टू वेकअप, तो स्क्रीन जब ऑफ होती है तो आप डबल टैप करने से भी आप उसको चालू कर सकते हैं। तो चलिए फिंगरप्रिंट को हम चेक कर लेते हैं। सो अगर आप देख सकेंगे मैं यहाँ जैसे भी फिंगरप्रिंट लगाता हूँ
ये देखिए, तो ऐसा एक फिंगरप्रिंट इसको ले लिया है। तो इसको हम पहले तो हम इसको नेम भी दे सकते हैं, जैसे कि अभी मैंने मेरा नाम दे दिया है अमोल करके और फिनिश। सो आप अलग अलग इतना मतलब 5 फिंगर तक आप इसको ऐड कर सकते हैं। सो फिनिश। तो चलिए कैमरा क्लैरिटी चेक कर लेते हैं अब। स्पीड काफ़ी अच्छी है, देखे जाए तो आप देख सकते हैं। चलिए फ़ोटो देख लेते हैं। कुछ इमेजेस ब्लरी भी आई है, जो कि मतलब उसको बहुत फास्ट से जब हम लेते हैं तो आर्टिफिशियल कंडीशन में इसकी उतनी अच्छी क्लैरिटी नहीं आती है कैमरा की। कैमरा में आपको प्रो वर्जन मिलता है और वीडियो, फोटो और प्रो, ऐसे 3 आपको मिल जाते हैं। आपको अलग से ये आप इसका सेटिंग चेंज कर सकते हैं, ब्राइटनेस वगैरह। वीडियो की अगर हम बात करेंगे तो वीडियो को भी इफ़ेक्ट है, जैसे कि मोनो है, फ्रेश, मूवी, काम, ऐसे बहुत सारे मोड भी इसमें दिए हुए हैं। आप 1080p तक हाईएस्ट कर सकते हैं। इसमें आपको स्लो मोशन की भी दी हुई है। स्लो मोशन आपको 480p से ही करना पड़ेगा कि चलिए देख लेते हैं। स्लो मोशन में ये ऐसा वीडियोस हमको दिखाई देता है, ये देखिए। और वीडियो में भी 2-3 ऑप्शन हमको मिल जाते हैं, ऐसे हमको ऑप्शन मिल जाते हैं। और इसके हम ऐप ड्रॉअर की बात करेंगे तो ये कूल यूआई से चलता है, तो इसलिए इसको ऐप ड्रॉअर नहीं रहता है। और काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी मुझे लगी है 7000 की बजट सेगमेंट में। सो थैंक यू फ्रेंड्स, थैंक यू फॉर वॉचिंग। बने रहिए हमारे साथ। वंदे मातरम।